भाई तेरी डेथ कैसे हुई थी? भाई मुझे ना ज़्यादा ठंड लग गई थी। और तेरी? यार मैंने ना अपनी गर्लफ्रेंड पे डाउट किया। मुझे लगा वो रूम में किसी लड़के के साथ है। मैं गया, पूरे रूम में ढूंढा उस लड़के को, मुझे कोई नहीं मिला। मुझे अपने आप पे इतनी गिल्टी फील हुई, उसके बाद मैंने सुसाइड कर लिया। अबे भाई फ्रिज में तो ढूंढ लेता। मैं फ्रिज में छुपा हुआ था। मर गए ना दोनों तेरी वजह से।